सत श्रीकाल दोस्तों, की हाल चाल है जी। तुसी देख रहे हो तो अपना जट बाबे टैलीविजन एक बार फिर तो हाजिर हुए हैं इस समय दियां कुछ खास अपडेट्स लैके। तो फिर दोस्तों, यह वीडियो बहुत खास रहने वाली है और कई मुद्दों के उपर गल इस वीडियो दे विच करांगे। पर दोस्तों, सब तो पहला लखे सधाणे की गल कर लैने आ अते नाल ही महाराज विखे हुई रैली की गल आपां इस वीडियो दे विच करदे आ। दोस्तों, सब तो पहला तुहानूं दस दिए कि महाराज दे विच जो रैली हुई है इसने वड्डे वड्डे रिकॉर्ड तोड़ दिते हन अते सारे ही उन्हां लोकां दा मूंह बंद कर दिता है जिहड़े कि आख रहे सी के नौजवान भीड़ इकट्ठी नहीं कर सकणगे अते नौजवान सिर्फ हुल्लड़बाजी करदे हन। अते दोस्तों, लखे सधाणे दी इक आवाज दे उपर जो इह इकट्ठ महाराज दे विच अज होया है इस दे नाल सरकारां भी हिल गईआं हन। अते दोस्तों, तुहानूं दस दईए लखे सधाणे दे उपर चाहे दिल्ली पुलिस ने इनाम रख्या होया है, पर दोस्तों लखा सधाणा रैली दे विच पहुंचे लोकां नाल गल्लबात भी कीती। अते दोस्तों, तुहानूं दस दईए इसे नूं लै के कुछ गोती मीडिया दे नैशनल चैनल अज सारा दिन लगे रहे कि आखिर लखे सधाणे नूं दिल्ली पुलिस गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही। खैर दोस्तों, इन्हां पंसद बकाऊ चैनल वालियां नूं कहना चाहुंदे आ कि आखिर लखे सधाणे दे उपर भी उही परचा है जिहड़ा कि किसान आगूआं दे उपर है जो कि 32-33 किसान आगू हन। जदों उन्हां दी गिरफ्तारी हाले तक नहीं हुई, उह लखे सधाणे तों ज़्यादा मोहरी हन, फिर लखे सधाणे दी गिरफ्तारी दी इन्हां नूं इन्नी कीड़ी जल्दबाजी हो गई है। अते दोस्तों, तुहानूं दस दईए दिल्ली पुलिस का भी अज बयान आया सी कि असी ने लखे सधाणे दे उपर पूरी नज़र रखी हुई है अते साडे बंदे कहण तों भाव कि दिल्ली पुलिस दे बंदे रैली दे विच मौजूद हन अते उह समां भाल रहे हन कि आखिर लखे नूं किस तरह गिरफ्तार किया जाए। पर दोस्तों, तुहानूं पता है कि अज बठिंडा दे विच रिकॉर्ड तोड़ इकट्ठ होया अते इन्ने इकट्ठ दे विच लखे नूं लै के जाना बहुत मुश्किल सी। ਉਹਦੇ ਦੋਸਤੋ, ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਆਖਰ ਲੱਖਾਂ ਸਧਾਣਾ ਨੇ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਪੀਚ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕੀ ਖਾਸ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਲੱਖੇ ਸਧਾਣਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਰਚੇ ਦਰਜ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੇ ਫੜਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਾ ਡਟ ਕੇ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸਤੋ, ਲੱਖੇ ਸਧਾਣਾ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫੜਨ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰੋ। ਉੱਥੇ ਦੋਸਤੋ, ਨਾਲ ਹੀ ਲੱਖਾਂ ਸਧਾਣਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸਤੋ, ਐਸੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਲੱਖਾਂ ਸਧਾਣਾ ਖੁਦ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਲੱਖੇ ਸਧਾਣਾ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਹਾਲੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਹਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਲੱਖੇ ਸਧਾਣਾ ਦੀ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਤਕਰੀਬਨ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਲੱਖਾਂ ਸਧਾਣਾ ਆਪਣੀ ਸਪੀਚ ਖਤਮ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਲੱਖੇ ਸਧਾਣਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਪੁਲਿਸ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਗੱਡੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਉੱਥੇ ਦੋਸਤੋ, ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ। ਦੋਸਤੋ, ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਅੰਦੋਲਨਕਾਰੀਆਂ ਕਰਕੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦੇਵੋ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤਿੱਤਰ ਬਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਵੋ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸਤੋ, ਇਸੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਇਸ ਫੋਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਤਿੱਤਰ ਬਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਓ। ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਿ ਹੁਣ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਤਿੱਤਰ ਬਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਵੋ। ਪਰ ਦੋਸਤੋ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੱਸਣਯੋਗ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਨੌਜਵਾਨ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਸੀ ਉਹਨੇ ਦਿਨ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸੀ। ਪਰ ਦੋਸਤੋ, ਹੁਣ ਸੁਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਇਕੱਲੇ ਰਹੇ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੋਸਤੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਦਈਏ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਬਾਰੇ। ਦੋਸਤੋ, ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਜੋ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਲੈਤਾ ਸੀ ਉਹ 7 ਦਿਨ ਦਾ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ ਸੀ ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਉਹ ਰਿਮਾਂਡ ਅੱਜ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਸੀ ਅਤੇ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਭੇਜਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਹੋਰ ਰਿਮਾਂਡ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਮੰਗਦੀ ਹੈ।
पर दोस्तों जदों तक असी ये वीडियो बना रहे सी उदों तक दीप सिद्धू नूं कोर्ट दे विच पेश नहीं किया गया सी, ना ही कोई अजिही खबर सामने आई है कि दीप सिद्धू दा होर रिमांड वधाया है या फिर जज साहब दे घरे पेश किया गया है जिस तरह पिछली बार किया सी। अते दोस्तों हो सकता है शाम होंदे होंदे दीप सिद्धू दे रिमांड बारे भी कोई खबर सामने आ जाए। दोस्तों हो सकता है कि दीप सिद्धू नूं अज जेल भेज दिता जाए क्योंकि दोस्तों तकरीबन 15 दिन दीप सिद्धू नूं पेश होए नूं हो गए हैं। उस तो बाद दीप सिद्धू तो दिल्ली पुलिस कुछ भी उगलवा नहीं सकी है। दोस्तों हो सकता है कि दिल्ली पुलिस खुद अपने आप ही कोर्ट दे विच कह देवे कि सानू दीप सिद्धू का होर रिमांड नहीं चाहिदा। तो दोस्तों हुण जदों दीप सिद्धू नूं जेल भेज दिता जाएगा तो उसकी जमानत का रस्ता भी साफ हो सकेगा। हो सकता है कि कुछ दिनों के विच ही दीप सिद्धू एक बार फिर तो अंदोलन का हिस्सा बन और पंजाब वापस आउण। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि दीप सिद्धू और होर भी जिहड़े नौजवान जेलों के बंद हैं नाल ही लखीस्तान के उपर जो पुलिस का परचा है वह जल्दी तो जल्दी खत्म होवे और हर एक वह इंसान अपने घर वापस आए जो कि किसानों के हक की लड़ाई लड़ते लड़ते खुद विपता के फस गए हैं। दोस्तों हुण गल करते हैं पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री की। दोस्तों बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि तुसी ना तो सिद्धू मूसेवाले की अपडेट दे रहे हो और ना ही म्यूजिक इंडस्ट्री के नाल जुड़ी हुई कोई होर खास अपडेट लेके आ रहे हो। नाल ही लोग यह भी सवाल कर रहे हैं कि की तुसी ने म्यूजिक इंडस्ट्री के नाल जुड़िया हुई खबरां दिखाउणियां बंद कर दित्तियां हन। तो दोस्तों दस दिए कि यहोजी कोई भी गल नहीं है, यह चैनल सिर्फ तो सिर्फ म्यूजिक इंडस्ट्री के वास्ते है। म्यूजिक इंडस्ट्री दिया ही अपडेट आपां तुहाडे वास्ते लैके आवांगे। पर दोस्तों तुहानू दस दिए कि इस समय किसान अंदोलन चल रहा है, इसे करके म्यूजिक इंडस्ट्री दिया अपडेट्स बहुत ज्यादा घट की हुई हैं क्योंकि दोस्तों हुण पंजाब अते होर किसानी अंदोलन नाल जुड़े हुए कुछ होर मुद्दों की गलबात आपां अक्सर ही देखिया होगा कि अपनी वीडियो दे विच करदे रहने हां। पर दोस्तों हुण एक बार फिर तो तुहानू साडे चैनल दे उपर बहुत सारियां ऐसियां म्यूजिक इंडस्ट्री नाल जुड़ी हुई अपडेट देखण नूं मिलिया करनगियां जिन्हां दे के तुसीं हमेशा ही दीवाने रहे हो। तां दोस्तों हुण गल करदे हां सिद्धू मूसेवाले दी। दोस्तों सिद्धू मूसेवाला अते करण औजले दी ओह कॉन्ट्रोवर्सी जो कि बहुत लंबे समय तों चलदी आ रही है अते दोस्तों इह कॉन्ट्रोवर्सी थोड़ी थोड़ी एक बार फिर तो भखदी नजर आ रही है। बिल्कुल दोस्तों तुहानू तां पता है कि एक वीडियो वायरल हुई है सोनू बाजवा दे शो जो कि उसने जी पंजाबी दे लई कीता सी। इस दे विच आए सी करण औजला अते करण औजले तो सोनू बाजवा ने पुछया कि तुसी अमृत मान तो की एक चीज लैना पसंद करोगे। तां दोस्तों नाल दी नाल ही करण औजले ने जवाब दे दिता कि मैं अमृत मान तो कोई भी चीज लैना पसंद नहीं करांगा। अते दोस्तों इस तो बाद सिद्धू मूसेवाले ने कल अपने इंस्टा दे उपरों अते अपने स्नैपचैट दे उपरों एक पोस्ट पाई है जिस दे विच के ओह अमृत मान दे नाल बैठे हुए दिखाई दे रहे ने अते की लिखते हैं सिद्धू मूसेवाला वह भी तुहानू दसदे आ। पर दोस्तों यह भी ध्यान देना कि यह सिद्धू मूसेवाले ने आखिर किस दे लई लिखा है तुहानू आसानी नाल समझ आ जाएगा, कोई लंबी चौड़ी उलझन ताणी नहीं है। दोस्तों सिद्धू मूसेवाले ने अपनी पहली पोस्ट दे विच लिखा कि सोच के करया करो बुराई साडी जिसनू तुसी जाके मिलते हो वह सानू आके मिलते आ। तां दोस्तों समझ सकते हो कि आखिर सिद्धू मूसेवाले का निशाना किस दी तरफ है। दोस्तों इस तो बाद अगली पोस्ट पाई सिद्धू मूसेवाला उस दे विच लिखदे हन साडी गलबात भर दी गवाही बल्लिया असी महफलां च जाके नहीं नाम दसींदा। यह भी दोस्तों तुसी समझ सकते हो कि सिद्धू मूसेवाले दा निशाना किथे है। तो फिर दोस्तों यह सी अज दियां कुछ खास अपडेट्स। वीडियो वधिया लगी होवे वीडियो नूं लाइक कर दिओ, नाल ही जट बाबे टैलीविजन नूं सबसक्राइब जरूर कर लेना। धन्नवाद दोस्तों, रब रखा, जल्द मिलांगे होर किसी नवीं वीडियो नाल।